खाना साहब की खिदमत में। आज हम बात करेंगे कुर्से सवाल के बारे में। कुर्से सवाल ये तिब्बिया अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का है, जिसे हम दवाखाना तिब्बिया बोलते हैं। और भी कई कंपनियां बनाती हों, शायद मुझे मालूम नहीं इस मसले में। जिस कंपनी की मैं दवाई इस्तेमाल करता हूं, मैं आपसे उसी के बारे में ज़िक्र कर रहा हूं, जो मैं अक्सर अपने मरीज़ों पे चलाता हूं। कुर्से सवाल हर घर की परमानेंट दवाई। इसको आप परमानेंट अपने घर में ला कर रख सकते हैं। एक कहावत है कि जो खांसी और ज़ुकाम की फ़िक्र नहीं करता, उसे बुढ़ापे तक आराम नहीं मिलता। तो ये किस काम में आती है, मैं आपको उस मसले में बताऊंगा। सेहत के नुक्ते नज़र से अगर देखा जाए, ये चीज़ बहुत अहम रखती है, अहम साबित रखती है। थोड़ी सी लापरवाही खांसी, नज़ला, ज़ुकाम वगैरह में भयानक मर्ज़ों की शक्ल इसमें ले लेती है, इख्तियार कर लेती है। तो ये उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। कुर्से सवाल बेहतरीन दवाई है। गले की ख़ारिश, खांसी, जो गले में ख़ारिश गले के अंदर ख़ारिश होती है, खांसी और गला बैठी हुई आवाज़ को बहुत शानदार दवाई है, बहुत बेनिफिट है इसमें। आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आवाज़ एकदम से खुल जाती है, खांसी हो तो खांसी ख़त्म हो जाती है, गले के अंदर ख़ारिश हो रही हो या खांसी हो रही हो वो भी ठीक हो जाती है। ये 1 से 2 गोली इस्तेमाल की जाती हैं। बच्चे हों या बड़े हों, सब इस्तेमाल कर सकते हैं। बड़े हैं, ज़्यादा खांसी हो रही है तो 2 इस्तेमाल कर लें। कम खांसी है तो 1 इस्तेमाल कर लें। बच्चे को अगर खांसी है तो 1 इस्तेमाल करें। बहुत शानदार दवाई है, आप इसका इस्तेमाल करें। वीडियो अच्छी लगे तो आगे शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम।